जंगल में गर्मी पड़ जाता है तो तोता गर्मी से बचने के लिए पूरे शरीर पर बर्फ से ढक लेता है, लेकिन तोता के शरीर की गर्मी से बर्फ पिघल जाता है। तोता फ्रिज में घुस जाता है ताकि खुद को ठंडक दे सके, पर तोता के शरीर की गर्मी से फ्रिज भी जल जाता है। गुस्से से तोता का खून खौल उठता है। यह देख तोता का दोस्त कछुआ अपने पीठ पर बर्फ का घर ले आता है। अब तोता मजे से बर्फ के घर में अपनी गर्मी दूर करता है। फिर तोता रोने लगता है क्योंकि मैंने वीडियो आप लोगों के लिए बनाया, लेकिन आप लोगों ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।